फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टूडेंट दुनिया। चलतु आरंभ करिया आज एक इम्पोर्टाट सिलेबस विषय जहाँकि एनटीपीसी रो एक गुरुत्वपूर्ण सिलेबस। प्रथमे क्रोम ब्राउजर को ओपन करना। ओपन हो रहा है, वेट कीजिए। ओपन कला पर वर्तमान ये देखु लिखाई आरआरबी एनटीपीसी सिलेबस डिटेल्स। ये आम तार पीडीएफ टी डाउनलोड करना। देखो पीडीएफ टी डाउनलोड करनेली, डाउनलोड होची, वेट करंतु। डाउनलोड कंप्लीट हो गया। बर्तमान पीडीएफ टी को ओपन करिया। ओपन हो गला। बर्तमान देखंतु तार सिलेबस विषय कौन देछि ना, टोटाल 100 क्वेश्चन आसियो। रेलवे एनटीपीसी सीबीटी एग्जाम रे टोटाल 100 क्वेश्चन आसियो। 100 क्वेश्चन जहाँकि रही ड्यूरेशन रही 90 मिनिट एवं से पार्टिसिपेशन कराई जहाँकि डिफरेंट कैटेगरी रही जहाँकि जनरल अवेयरनेस 40 क्वेश्चन 40 मार्क, मैथमेटिक्स 30 क्वेश्चन 30 मार्क एवं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग 30 क्वेश्चन 30 मार्क। एवं एथे गोटे बड़ कथा होची एथे माइनस मार्किंग रही जहाँकि 3टी भूल कले 1 मार्क कटिव, जहाँ भी स्कोर होइतिबो सेइथिरु 1 मार्क डिडक्ट हो। तो मैथमेटिक्स रो कौन कौन टॉपिक रोचे चलतु से गुड़ देखि नवा। मैथमेटिक्स रो टॉपिक गुड़ी रोचे नंबर सिस्टम उपर प्रॉब्लम आसिबो, डेसिमाल मध्य आसिबो, फ्रैक्शन, एलसीएम, एचसीएफ, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, परसेंटेज, मेंसुरेशन, टाइम एंड वर्क, टाइम एंड डिस्टेंस, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, प्रॉफिट एंड लॉस, एलिमेंटरी अलजेब्रा, ज्योमेट्री, ट्रिगोनोमेट्री एंड एलिमेंटरी स्टैटिस्टिक्स एटसेट्रा। ये सब टॉपिक को कवर करके मैथमेटिक्स रो क्वेश्चन सब आसिबो। अगेन तापर आछी हमर जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जहाँकि आमर थिला 30 मार्क्स कौन कौन आसिबो से क्वेश्चन गुड़िक ना एनालॉजी उपर पड़ो, कंप्लीशन ऑफ नंबर एंड अल्फाबेटिकल सीरीज, कोडिंग डिकोडिंग तो रही सेटा पड़ो, मैथमेटिकल ऑपरेशन, सिमिलरिटीज एंड डिफरेंस, रिलेशनशिप, एनालिटिकल ज्योमेट्री, सिलोगिज्म, जैम्बलिंग, वेन डायग्राम, पजल, डाटा सफिशिएंसी, स्टेटमेंट कंक्लूजन, स्टेटमेंट कोर्स ऑफ एक्शन, डिसीजन मेकिंग, मैप्स, इंटरप्रिटेशन ऑफ ग्राफ्स। ये सब टॉपिक बेस्ड क्वेश्चन सब आसिबो। नेक्स्ट आसुची जनरल अवेयरनेस एगोटे हूँ बहुत बड़ स्कोप। जनरल अवेयरनेस तार क्यों क्यों इवेंट उपर पड़ो ना करेन्ट अफेयर्स रही, गेम्स, स्पोर्ट्स, आर्ट्स एंड कल्चर ऑफ इंडिया, इंडियन लिटरेचर रही, मोनुमेंट्स एंड प्लेसेस ऑफ इंडिया रही, जनरल साइंस रही, लाइफ साइंस रही, हिस्ट्री ऑफ इंडिया रही, फ्रीडम स्ट्रगल रही, तापर फिजिकल एंड सोशल एंड इकोनॉमिक जियोग्राफी ऑफ इंडिया एंड वर्ल्ड, इंडियन पॉलिटी रही, गवर्नेंस रही लाइक कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटिकल सिस्टम, जनरल एंड साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट इंक्लूडिंग स्पेस एंड न्यूक्लियर प्रोग्राम ऑफ इंडिया। ये सब जिनस उपर कौन कर क्वेश्चन आसो। यूएन एंड अदर इंपोर्टेंट वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन, एनवायरमेंटल इश्यूज कंसर्निंग इंडिया एंड वर्ल्ड एट लार्ज, बेसिक कंप्यूटर उपर किसी क्वेश्चन आसो। ये सब इंडियन इकोनॉमी उपर आसो। तापर गवर्नमेंट प्रोग्राम्स, स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स ये सब उपर आसो। इम्पोर्टेंट पब्लिक सेक्टर से गुड़िक क्वेश्चन आसो। ये सब यही आमर रेलवे एनटीपीसी सीबीटी 1 रो सिलेबस। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वाचिंग माय वीडियो।